Today's inspiration. The journey of our life will be more lighter and easier if we don't carry our past with us. हम अपने अतीत को अगर हम अपने वर्तमान में न रखें तो हमारे जीवन की यात्रा और भी आसान हो जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भोला प्रसाद और आप देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल भोला फिटनेस। आज का जो वीडियो है वो कोरोना में आप घरेलू नुस्खे में क्या क्या कर सकते हैं ये बारे में इस वीडियो में मैं चर्चा करूंगा। तब तक अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। कुछ पूछना होता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। कोरोना के दिनों में अगर आप सर्दी, जुकाम और गले के दर्द से परेशान हैं तो आपको अपना ध्यान जरूर रखना चाहिए। बात करूंगा खांसी की, तो खांसी दो तरह की होती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी एलर्जी से होती है और बलगम वाली खांसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन से जो बलगम वाली खांसी होती है उसमें डॉक्टर दवाई देते हैं ताकि आपका बलगम सूख सके और आप ठीक हो सकें। अगर आपने सूखी खांसी वाली दवाई ले ली तो बलगम अंदर ही रुक जाता है। इसीलिए अगर आप खांसी वाले बलगम से परेशान हैं तो आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। सर्दी के मौसम में आपको काढ़ा डेली पीना चाहिए। ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है, लेकिन अगर आप 30 और 40 ml से ज़्यादा काढ़ा पीते हैं तो आपके पेट में गैस और पेट दर्द की संभावना भी हो सकती है। इसकी जो बनाने की विधि है, इसमें 1 कप पानी, चाहे तो 1 कप दूध भी आप मिला सकते हैं या सिर्फ पानी में भी ले सकते हैं। उसमें लौंग, दालचीनी, तुलसी के पत्ते 4-5 मिलाकर और शक्कर थोड़ा मिला लें या फिर आप चीनी मिला सकते हैं। इसका काढ़ा आप बनाकर पी सकते हैं दिन भर में 1 बार या 2 बार। ठंड का मौसम है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन ज़्यादा इसका सेवन ना करें। दूसरी बात, आप इन दिनों सर्दियों में सरसों तेल 50 ml, थोड़ा सा नमक को गर्म कर लें और इसे छाती में भी आप मल सकते हैं। ये भी बहुत फायदेमंद होता है। इसके साथ ही सुबह फ्रेश होने के बाद आप अपने नाक में सरसों का, बादाम का या तिल का तेल 1-1 बूंद लेकर उंगलियों से और नाकों के अंदर डाल के मिक्स कर देना चाहिए, मल देना चाहिए। ये भी बहुत फायदेमंद होता है सर्दी जुकाम से बचने के लिए। अगर आपके गले में खराश, दर्द या फिर बलगम हो रहा है तो आपको हल्का गुनगुना पानी में 1 चम्मच विटाडिन या फिर आप 1 चम्मच नमक थोड़ा कम ले सकते हैं, उसे मिक्स करके दिन में 2 बार, सुबह और शाम को सोते समय उसको गरारा करके आप अपने गले के इन्फेक्शन को कम कर सकते हैं। दूसरी बात ये, आप गुनगुना पानी पीते हैं तो अपनी सांस की जो नली है उसमें जो सूजन हो जाती है वो भी कम हो जाती है। तो ये भी आप घरेलू नुस्खे में। बात करेंगे स्टीम लेने के तरीके के बारे में। आप घर में स्टीम ले सकते हैं। इसके लिए आपको एक पतीले में गर्म पानी करना है अच्छे से। जब पानी से भाप उठने लगे तो आप पतीले को लेकर आएंगे और टॉवल से अपने आप को ढक लेंगे और सांस लेना है अपने नाक से और मुंह से छोड़ना है और मुंह से लेकर के नाक से छोड़ना है। आप दोनों से भी ले सकते हैं। ऐसा आप करेंगे तो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा, आपकी बंद नाक खुल जाएगी। काफ़ी डॉक्टर्स के पक्ष में नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स के पक्ष में है कि स्टीम लेना बहुत ज़रूरी और फायदेमंद होता है। इसके साथ ही आप स्टीम लेने के लिए जब आप तैयार होते हैं तो आप पानी में ना नमक, ना कैप्सूल, ना कोई मेडिसिन, कुछ भी ना मिलाएं, सिंपल और सादा भाप लें, जो कि आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। अगर आप कोई कंपनी का या ब्रांड का यूज़ कर रहे हैं तो कोशिश करें कि उसके छींटे आप पर ना पड़े ताकि आप जलने से बच सकें। तो स्टीम लेना भी इस समय बहुत ज़रूरी है, सुबह और शाम 2 टाइम इसे। अगर आपको बुखार हो जाता है तो आप ऐसे में अपना ध्यान कैसे रखते हैं, इस बात को आप ध्यान से सुनें। 100 से नीचे अगर बुखार है तो आपको कोई भी दवा या पैरासीटामोल लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। और अगर 100 से ऊपर है तो आप पैरासीटामोल या फिर क्रोसिन नाम से पैरासीटामोल मिलती है, वो भी आप ले सकते हैं इस ब्रांड के नाम से। 500 और 650 mg की पैरासीटामोल मिलती है, ये बड़े ले सकते हैं 6 से 8 घंटे के अंतराल में। मतलब एक गोली लेने के बाद आपको 6 से 8 घंटे रुकना है, फिर दूसरी गोली लेना है अगर ज़रूरत है तो। दूसरी बात यह है कि बुखार अगर 103 से ऊपर हो जाता है, शरीर ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो आप ठंडी पट्टी माथे पर रखकर हर 5 से 7 मिनट के बाद बदलते रहें और कोशिश करें कि बुखार आ रहा है तो आप डॉक्टर के पास जरूर चले जाएं। तो ये था कोरोना में अपने घरेलू नुस्खे में। सर्दी, खांसी, जुकाम में आप अपना ध्यान कैसे रख सकते हैं, काढ़ा पीकर, स्टीम लेकर अपने बुखार को कैसे ध्यान रख सकते हैं, सारी बात इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है।
आप फिर भी ना समझ आए तो आप डॉक्टर से जाकर जरूर सलाह ले लें। मेरे इस वीडियो को देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे।